बहुत दुख की बात है किसान भाइयों कि बारिश के कारण देख लीजिए कितना पानी है, पूरा इतना पानी अभी है देख लीजिए। और अच्छा खासा है इसमें फल, बैगन था, अभी देखिए कितना सुंदर। देखिए बैगन अभी बहुत लाइट में था, क्वालिटी भी अच्छा था इसका। मौजूदगी है हमको बैगन में, देख लीजिए आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी बैगन में अच्छा फल फूल था, तो देख लीजिए।